पानी पानी। जय हिंद। आप सबका जश्न परवीन शाकिर में स्वागत है, इस्तकबाल है। आज 24 नवंबर परवीन शाकिर की 68वीं यानी 68 बर्थ एनिवर्सरी सालगिरह है, जयंती है। हम उन्हें याद करने के लिए जमा हुए हैं यहाँ पर। सबसे पहले मैं तहे दिल से रेखा भारद्वाज जी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि वो हमारे साथ जुड़ी। वो आपको परवीन शाकिर की 2 गज़लें सुनाएंगी। परवीन शाकिर से मेरा ताल्लुक़ 1980 की दहाई में हुआ था। उस वक्त मैं एडवर्टाइजिंग में था और ब्रिजभूषण, 2 ब्रिजभूषण हैं तो इसलिए मैं क्लियर कर दूं, ब्रिजभूषण मेहरू साहब जो आवाज़ की दुनिया के जादूगर हैं, बहुत अच्छे मूसीकार भी हैं, बहुत अच्छे गायक भी हैं। वो जब आलाप लेते हैं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो ब्रिज जी ने एक बार मुझसे कहा कि हुजूर एक नई शायरा उभर रही है, उसकी एक नज्म सुनिए तो सही, क्या कमाल है। और उन्होंने ये नज्म सुनाई मुझे, जिसका उन्वान है जिद। कि मैं क्यों उसको फोन करूं, मैं क्यों उसको फोन करूं, उसके भी तो इल्म में होगा। कल शब मौसम की पहली बारिश थी। इससे पहले, माफ कीजिएगा, मुझे माजरत चाहता हूं, मैं शायराओं को बहुत सीरियसली नहीं लिया करता था, क्योंकि मुझे लगता था कि उनके कलाम में कोई खास गहराई होती नहीं है। लेकिन उसको सुनने के बाद मैं लगातार परवीन शाकिर को पढ़ता रहा। परवीन शाकिर के कुल 5 मजमूए हैं: खुशबू, सदबर्ग, खुद कलामी, इनकार और माहे तमाम। हमने सोचा, पहले यह था कि हम इनकी पूरी कुल्लियात से 5 मजमुओं से नज़्में, गज़लें इंतखाब करके आपको सुनाएंगे, लेकिन इंतखाब करना मुश्किल होता गया। जब हम शॉर्टलिस्ट करके पहुंचे तो हमारे पास इतनी नज़्में, गज़लें थी कि हमें 10 घंटे दरकार थे सुनाने के लिए। फिर फैसला हुआ कि हम उनके पहले मजमूए खुशबू पे ही रहेंगे और आपको फिलहाल आज खुशबू से ही नज़्में और गज़लें सुनाएंगे। हाँ, ये हुआ कि 2-3 नज़्में सदबर्ग से हमने ली, क्योंकि रहा नहीं गया हमें उससे उन्हें उठाए बिना। तो खुशबू जो 1976 में शाया हुआ था, 1976 में, उस खुशबू से आपको रेखा भारद्वाज जी सुना रही हैं। वो तो खुशबू है, हवाओं में बिखर जाएगा, मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा। रेखा जी। आदाब, शुक्रिया जमील साहब। इस बहाने ये है कि बड़े वक्त से इच्छा थी कि परवीन शाकिर की कुछ गज़लें की जाएं, लेकिन बस वो सिलसिला बन नहीं रहा था। और मैं ख़ास तौर पे बताना चाहूँगी कि आपका प्रोग्राम है तो विशाल ने स्पेशली आज सुबह ही ताज़ा कंपोज की है। विशाल जी को भी, विशाल भारद्वाज जी को भी बहुत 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 मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी जैसे अब्दुल्ला जी ने कहा, उसी से मिलता जुलता कुछ है। मैंने कि शुक्रिया कैसे कहूँ, डर है रस्म दुनिया ना समझें, अल्फाज की फरसूदगी पे ना जाएं कहीं, कुछ खुलूसे दिल के सिवा ना समझें। तो विशाल भारद्वाज जी, बहुत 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 शुक्रिया हम सब की तरफ से।
जी, मैं उन्हें बताऊँगी। और इसलिए मैंने बहुत रवां भी नहीं हुई है, लेकिन मुझे ये खुशी है कि इस बहाने 2 ग़ज़लें तैयार हो रही हैं और इंशाअल्लाह अब आगे इसको रवां करके मैं इन दोनों ग़ज़लों को फिर रिकॉर्ड करूँगी। तो आज जो भी ख़ामियाँ हों उसको थोड़ा नज़रअंदाज़ कर दें। अरे काम यहाँ कैसे हो सकती हैं आपसे? देरे वो तो खुशबू है, वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा, वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा। मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा, वो तो खुशबू है। हम तो समझे थे कि एक जख्म है भर जाएगा, हम तो समझे थे कि एक फूल, हम तो समझे थे कि एक जख्म है भर जाएगा। क्या खबर थी कि रगे जान में उतर जाएगा, क्या खबर थी कि रगे जान में उतर जाएगा, वो तो खुशबू है। वो जब आएगा तो फिर उसकी रफ़ाक़त के लिए, वो जब आएगा तो फिर उसकी रफ़ाक़त के लिए मौसमे गुल मेरे आंगन में ठहर जाएगा। आखिरी शेर। आखिरश वो भी कहीं रेत पर बैठी होगी, आखिरश वो भी कहीं रेत पर बैठी होगी। तेरा ये प्यार भी
दरिया है उतर जाएगा, तेरा ये प्यार भी दरिया है उतर जाएगा। वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा, मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा। शुक्रिया। तो अगली क्लास में जमील साहब इसको सही करेंगे, जो मैंने अभी ये गलतियां की होंगी। आप म्यूट पर हैं जमील साहब। जमील साहब आप मुझे एक बात कहनी है रेखा जी, कि जी प्यास और बढ़ गई है। चाह रहा है कि थोड़ी देर और गुनगुनाएं आप जी तो इसका एक शेर और फिर से गुनगुना दें। दिल जी भरा नहीं, ठीक है। जी शुक्रिया देगा दिल भरा नहीं। मेरे ख्याल से सब शुक्रिया। सब सब मेरे साथ इत्तेफाक रखेंगे कि दिल नहीं भरा। बहुत रेखा जी बैठी होगी तेरा ये प्यार भी दरिया है उतर जाएगा, तेरा ये प्यार है, तेरा ये प्यार भी दरिया है उतर जाएगा। वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया रेखा जी। जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे दरखास्त है जुड़े रहें कि रेखा जी और गजल सुनाएंगी। कब सुनाएंगी वो नहीं बताऊंगा, बैठते रहिए। अब प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं। खुशबू बता रही है कि वो रास्ते में है, मौजे हवा के हाथ में उसका सुराग है। परवीन शाकिर का तारुफ कराने के लिए मैं बुला रहा हूं कथा कथन के मेरे साथी अब्दुल्ला ज़करिया साहब। अब्दुल्ला ज़करिया साहब एक अरसे तक एनडीटीवी में रहे, अब फ्रीलांस करते हैं। वो आपका तारुफ करा रहे हैं परवीन शाकिर से। अब्दुल्ला ज़करिया साहब। आदाब। रेखा जी ने तो मेरी मुश्किलें और बढ़ा दी, क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा समा बांधा है कि मेरा पढ़ना अब देखिए क्या होता है। वैसे भी अपना लिखा हुआ पढ़ना ऐसे ही है जैसे किसी शेफ से कहा जाए कि वो अपना बनाया हुआ खाना खा ले।
गालिब तो ये कहकर बच गए कि पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक, आदमी कोई हमारा दमे तहरीर न था। तो ये नाम अमाल भी मेरा है और लिखा भी मैंने ही है। एक कोशिश है, देखिए आप लोग सराहेंगे तो। इरशाद जी, इरशाद। उस उन्वान है इसका कि उलझ रहा है मेरे फैसलों का रेशम फिर। परवीन शाकिर अगर आज जिंदा होती, परवीन शाकिर अगर आज जिंदा होती तो उम्र की 68वीं बहार देख रही होती, लेकिन वो हमसे बहुत जल्द सिर्फ 44 साल की उम्र में जुदा हो गई। शायद वो लोग जिनसे हम बहुत प्यार करते हैं खुदा को हमसे भी ज़्यादा महबूब होते हैं। परवीन की शायरी का सफ़र सिर्फ 20 साल का है, लेकिन इस छोटे से अरसे में भी उन्होंने उर्दू अदब में वो गुण बिखेरे हैं कि जिनकी खुशबू आज भी हमारे इर्द गिर्द घूम रही है। उर्दू अदब की तारीख में शायरात की कभी कमी नहीं रही है, लेकिन परवीन का कमाल ये रहा है कि उन्होंने एक औरत के जज्बात को एक औरत की नज़र से पेश किया है। इसके पहले की शायरात की जो शायरी थी, उनका अगर तेवर देखा जाए तो वो बिल्कुल मर्दाना था। मैं उसकी दस्तरस में हूँ मगर वो, मैं उसकी दस्तरस में हूँ मगर वो मुझे मेरी रज़ा से मांगता है, मुझे मेरी रज़ा से मांगता है। या फिर ये शेर देखिए कि कमाल ज़ब्त को खुद भी तो आजमाऊंगी, कमाल ज़ब्त को खुद भी तो आजमाऊंगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊंगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊंगी। लेकिन परवीन के साथ जो सबसे बड़ी ज़्यादती हुई है वो ये है कि उसको सिर्फ हुस्न और इश्क और हिज्र और विसाल की शायरा मान लिया गया है। यकीनन उनके इश्क के रंग में डूबे हुए अशार बहुत ज़्यादा मशहूर हैं और वो बहुत असर आफरीन भी हैं, लेकिन एक फ़नकार अपने मुआशरे में और वहाँ पाए जाने वाली नाइंसाफ़ियों से नज़रें नहीं चुरा सकता है। परवीन ने ये किया है कि उन्होंने अपने अंदर की जो कच्ची उम्र की औरत है, लड़की है, उसको मरने नहीं दिया है, क्योंकि ये वाला जो रंग है, ये कच्ची उम्र की जो लड़की के जज्बात का जो रंग है, वो उनके यहाँ आखिर तक मौजूद रहा। लेकिन ज़माने के नशे फराज पर भी, लेकिन ज़माने के नशे व फराज पर भी उनकी नज़र रही है और उसको भी अपनी शायरी का उन्होंने मौजू बनाया है। ये अलग बात है कि इस तरह के अशार बहुत ज़्यादा मशहूर नहीं हुए हैं और बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं उससे, उस तरह के अशार से बहुत कम लोग हैं जो वाकिफ़ हैं। गज़ल की रवायती खूबसूरती के साथ ज़रा ये शेर देखिए, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, पाबगिल सब हैं रिहाई की करी, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बहता दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन। या हालात हाजरा पर परवीन का तबसरा देखिए, बहुत पहले उन्होंने शेर कहा, लेकिन आज के हालात में अगर ये शेर इतना सादिक आता है, ज़रा मुलाहजा फरमाइए आप लोग कि लोग थर्रा गए जिस वक्त मुनादी आई, लोग थर्रा गए जिस वक्त मुनादी आई, आज पैगाम नया ज़िल्ले इलाही देंगे, आज पैगाम नया ज़िल्ले इलाही देंगे। या ये अशार देखिए कि आस्ती सांपों की पहनेंगे गले में माला, आस्ती सांपों की पहनेंगे गले में माला, अहले कूफा को नई शहर पनाही देंगे, अहले कूफा को नई शहर पनाही देंगे। और शहर की चाबियां आदा के हवाले करके, आदा मतलब दुश्मन, कि शहर की चाबियां आदा के हवाले करके तोहफतन फिर उन्हें मकतूल सिपाही देंगे, तोहफतन फिर उन्हें मकतूल सिपाही देंगे। और ये क्या खूबसूरत शेर है, ज़रा देखिए कि जुल्म सहना भी तो जालिम की हिमायत ठहरा, जुल्म सहना भी तो जालिम की हिमायत ठहरा, खामोशी भी तो हुई पुश्त पनाही की तरह, खामोशी भी तो हुई पुश्त पनाही की तरह। हाँ, मुझे इस बात का एतराफ़ है कि गज़लों में इस तरह के अशार ढूंढने मुश्किल हैं, लेकिन नज़्मों में जो है इस तरह के मौज़ूआत बहुत कसरत से आए हैं। अपने मुल्क का वो नौहा किस तरह से करती हैं, ज़रा देखिए, बस्ती ये हमारी जिसमें अब भी, बस्ती ये हमारी जिसमें अब भी खुशबू तेरे नाम की बसी है, खुशबू तेरे नाम की बसी है,
बारूद में क्यों नहा रही है, बारूद में क्यों नहा रही है, शोले उसे क्यों निगल रहे हैं, शोले उसे क्यों निगल रहे हैं। जो शहर की अपनी शख्सियत में, जो शहर की अपनी शख्सियत में शबनम था, गुलाब था, सबा था, अब आग है, अब आग है, खून है, धुआं है। ये शहर है, सानिहा है, क्या है। ये शहर है, सानिहा है, क्या है। कूफा है कि करबला है, क्या है। अपने शहर का नौ, अपने शहर का नौहा वो देखिए किस तरह से कर रही हैं। और ये तीसरी दुनिया का कोई भी शहर हो सकता है। देखिए मुलाजा फरमाइए, क्योंकि यही कहानी हर जगह दोहराई जा रही है कि अक्सतर जला हुआ था, अक्सतर जला हुआ था, ख्वाबों का नगर जला हुआ था, अक्सतर जला हुआ था, ख्वाबों का नगर जला हुआ था। या दस्ते दुआ न उठ सका, या दस्ते दुआ न उठ सका, या उसका असर जला हुआ था, या उसका असर जला हुआ था। मलबा था तमाम शहर खूबी, मलबा था तमाम शहर खूबी, और होके खंडर जला हुआ था। अखलाकियात की नावगरी देखिए वो किस तरह से कर रही हैं। सो अब शर्ते हयात ठहरी, सो अब शर्ते हयात ठहरी कि शहर के सब नजीब अफराद, नजीब मतलब शरीफ, कि सो अब शर्ते हयात ठहरी कि शहर के सब नजीब अफराद अपने अपने लहू की हुर्मत से, अपने अपने लहू की हुर्मत से मुनहरिफ होकर, मुनहरिफ मतलब पलट जाएं, वहां से अलग हो जाएं, अपने अपने लहू की हुर्मत से मुनहरिफ होकर जीना सीखें। औरत का तकद्दुस और उसकी हुर्बत एक ऐसी थीम है जो परवीन की शायरी में हमें बार बार दिखाई देती है। और उसके लिए उन्होंने रिदा, रिदा मतलब चादर, वो चादर जो औरतें बाहर निकलते वक्त ओढ़ लेती हैं उसको रिदा कहते हैं। उसके लिए उन्होंने रिदा का इस्तिआरा इस्तेमाल किया। इस्तिआरा मतलब मेटाफर। जरा मुलाहिजा फरमाइए। मेरी चादर तो छिनी थी, मेरी चादर तो छिनी, मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में, मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में। बेरदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन, बेरदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन। या ये देखिए, यूं सरे आम खुले सर, यूं सरे आम सले खुल, यूं सरे आम खुले सर मैं कहाँ तक बैठूं, यूं सरे आम खुले सर मैं कहाँ तक बैठूं। किसी जानिब से अब तो, किसी जानिब से अब तो मेरी रदा आई हो। या बेहिसी की ये तस्वीर कि रिदा छिनी मेरे सर तो, रिदा छिनी मेरे सर से मगर मैं क्या कहती, रिदा छिनी मेरे सर से मगर मैं क्या कहती। कटा हुआ तो न हा, कटा हुआ तो न था हाथ मेरे भाई का, कि रिदा छिनी मेरे सर से मगर मैं क्या कहती, कटा हुआ तो न था हाथ मेरे भाई का। दरअसल परवीन के साथ जुल्म ये हुआ है कि उनकी सिर्फ वो नज़में या गज़लें आवाम तक पहुंची जिसमें हुस्न इश्क की वारदात है, या खुदसुपुर्दगी और महबूब की ज़ात में अपने आप को जम कर देने के जज्बात। यकीनन यकीनन ये नज़्म और गज़लें बहुत खूबसूरत और असर आफरीन हैं, लेकिन उनकी मुज़ाहमती शायरी से सरफ नज़र करना भी बहुत बड़ी बददियानती है। ख्वाब, खुशबू और धनक की ये शायरा संगलाख राहों की भी मुसाफिर थी। संगलाख मतलब पतरी, कि ख्वाब, खुशबू और धनक की ये शायरा संगलाख राहों की भी मुसाफिर थी। तुझे मनाऊं कि अपनी अना की बात सुनूं, तुझे मनाऊं कि अपनी अना की बात सुनूं, उलझ रहा है मेरे फैसलों का रेशम फिर, उलझ रहा है मेरे फैसलों का रेशम फिर। जैसा शेर कहने वाली ने ये भी कहा है, और क्या खूब कहा है। लोग थर्रा गए जिस वक्त मुनादी आई, लोग थर्रा गए जिस वक्त मुनादी आई, आज पैगाम नया जिल्ले लाही देंगे, आज पैगाम नया जिल्ले लाही देंगे। हम वो शब्ज़ात की सूरज की इनायात में भी, हम वो शब्ज़ात की सूरज की इनायात में भी अपने बच्चों को फ़कत कोर निगाही देंगे, अपने बच्चों को फ़कत कोर निगाही देंगे। कोर निगाही मतलब अंधापन। सूरज की रोशनी है लेकिन फिर भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अफसोस कि उनकी शायरी भी इसी कोर निगाही का शिकार हो गई। अदब। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला जी। आजकल
हम सब लगातार हार जीत की दौड़ में लगे हुए हैं। सोशल मीडिया पर तो जहां आपने कुछ लिखा, कहीं ना कहीं से आपको हराने की कोशिश शुरू हो जाती है। इसके अलावा आम जिंदगी में भी तरह तरह की हार जीत लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, जश्न मना रहे हैं कभी कभी। मैं आपको परवीन शाकिर की एक नज्म सुना रहा हूं। उन्वान है पेशकश। कहती हैं, इतने अच्छे मौसम में रूठना नहीं अच्छा, इतने अच्छे मौसम में रूठना नहीं अच्छा, हार जीत की बातें कल पे हम उठा रखें, आज दोस्ती कर लें। ये उनकी पेशकश है। अब ये हार जीत की लड़ाई जो है वो लगातार जारी है। बार बार कान में पड़ता है कि अगर इस फिरके वालों ने इस फिरके वाले से शादी की तो उसके खिलाफ कानून बनेगा। तो ये सुन सुनकर मुझे, बल्कि हम सब जो मिलकर इंतखाब कर रहे थे गजलों का, नज़मों का, उन्हें सलमा कृष्ण नाम की परवीन शाकिर की एक नज़म अच्छी लगी, क्योंकि उसमें जिक्र है उर्दू के अजीम अफसाना निगार कृष्ण चंद्र का, जिनकी सालगिरह हम कल मना चुके हैं। कृष्ण चंद्र की बेगम थी सलमा सिद्दीकी, और सलमा सिद्दीकी पर नज़म कही थी परवीन शाकिर ने, जिसका उन्वान है सलमा कृष्ण। तो सुनिए, सलमा कृष्ण। सलमा कृष्ण। तू है राधा अपने कृष्ण की, तू है राधा अपने कृष्ण की, तेरा कोई भी होता नाम। तू है राधा अपने कृष्ण की, तेरा कोई भी होता नाम। मुरली तेरे भीतर बाजती, किसी बन करती विराम। या कोई सिंहासन बिराजती, तुझे खोज ही लेते शाम। या कोई सिंहासन बिराजती, तुझे खोज ही लेते शाम। जिस संग भी फेरे डालती, संजोग में थे घनश्याम। क्या मोल तू मन का मांगती, क्या मोल तू मन का मांगती, बिकना था तुझे बेदाम। बंसी की मधुर तानों से, बंसी की मधुर तानों से, बसना था ये सूना धाम। तेरा रंग भी कौन सा अपना, तेरा रंग भी कौन सा अपना, मोहन का भी एक ही काम। गिरधर आकर भी गए और मनमाला है वही नाम। गिरधर आकर भी गए और मनमाला है वही नाम। जोगन का पता भी क्या हो, जोगन का पता भी क्या हो, कब सुबह हुई कब शाम। जोगन का पता भी क्या हो, कब सुबह हुई कब शाम। वाह! एक शेर परवीन शाकिर का, लो लो मैं आंखें बंद किए लेती हूं, अब तुम रुखसत हो। लो मैं आंखें बंद किए लेती हूं, अब तुम रुखसत हो। दिल तो जाने क्या कहता है, दिल का कहना क्या। एला अब आपको सुनाएंगी खुशबू से, मुझे बिखरने से न रोके कोई। खुली आंखों में सपना झांकता है, खुली आंखों में सपना झांकता है। वो सोया है कि कुछ कुछ जागता है। तेरी चाहत के भीगे जंगलों में मेरा तन मोर बनकर नाचता है। मुझे हर कैफियत में क्यों ना समझे, वो मेरे सब हवाले जानता है। मैं उसकी दस्तरस में हूं मगर वो, मैं उसकी दस्तरस में हूं मगर वो मुझे मेरी रजा से मांगता है।
किसी के ध्यान में डूबा हुआ दिल बहाने से मुझे भी टालता है। और शेर आखिर है, सड़क को छोड़कर चलना पड़ेगा, सड़क को छोड़कर चलना पड़ेगा कि मेरे घर का कच्चा रास्ता है। बहुत खूब। अब एक और शेर परवीन शाकिर का। हाल पूछा था उसने अभी, हाल पूछा था उसने अभी और आंसू रवां हो गए। सुनिए परवीन शाकिर की नज्म गुड टू सी यू। बहुत दिनों के बाद उसे एक महफिल में देखा था, बहुत दिनों के बाद उसे एक महफिल में देखा था। एक लम्हे को हिजरो विसाल के सारे मौसम आंखों में लहरा से गए। एक लम्हे को हिजरो विसाल के सारे मौसम आंखों में लहरा से गए। दिल में चिराग से जल उठे, दिल में चिराग से जल उठे। उससे गले मिलने के तसव्वुर से ही, उससे गले मिलने के तसव्वुर से ही जैसे सारा वजूद फूल की सूरत खिल उठा, जैसे सारा वजूद फूल की सूरत खिल उठा। उन हाथों के लम्स को सोच के, उन हाथों के लम्स को सोच के सारा जिस्म सुलग उठा। उन होठों की गर्म गुलाबी नरमी का, उन होठों की गर्म गुलाबी नरमी का खुश रंग ख्याल होठों पे मुस्का उठा। उन होठों की गर्म गुलाबी नरमी का खुश रंग ख्याल होठों पे मुस्का उठा। हल्का यारा से आखिर पल भर को फुर्सत पाकर, हल्का यारा से आखिर पल भर को फुर्सत पाकर मेरी तरफ वो आया भी, मेरी तरफ वो आया भी, मेरी जानिब देखा भी। पर जो कहा तो इतना कहा, आपसे मिलकर खुशी हुई। मेरे सहने दिल में अचानक होने वाली पतझड़ से यकसर लाइल, मेरे सहने दिल में अचानक होने वाली पतझड़ से यकसर लाइल। बहुत खूब। उर्दू शायरी में शुरू से ही, चाहे वो मीर हो, गालिब हो, ज़ौक़ हो, मोमिन हो, लंबा सिलसिला है। महबूब हमेशा मुज़क्कर हुआ करता था। मुज़क्कर यानी मैस्कुलाइन जेंडर, जेंडर मैस्कुलाइन हुआ करती थी कि मेरे महबूब। पहली बार महबूब को मुअन्नस कहने वाला मजाज लखनवी था, इसने कहा था मेरी महबूब। फिर शायर ने इसको आगे बढ़ाया कि मेरी महबूब कहीं और मिलाकर मुझसे। शायराओं में भी एक मिनट, कुछ गड़बड़ है। शायराओं में भी खातून का जिक्र हुआ करता था, अपना जिक्र हुआ करता था। परवीन शाकिर पहली शायरा थी जिन्होंने लफ्ज लड़की का इस्तेमाल किया। हो सकता है मेरी मालूमात गलत हो, पर जहां तक मुझे मालूम है लड़की का लफ्ज अपनी शायरी में पहली बार परवीन शाकिर ने इस्तेमाल किया। सुनिए उनकी एक नज्म, इसका उन्वान है मशवरा। नन्ही लड़की साहिल के इतने नजदीक रेत से अपने घर न बना, नन्ही लड़की साहिल के इतने नजदीक रेत से अपने घर न बना, कोई सरकश मौज इधर आई तो तेरे घर की बुनियादें तक बह जाएंगी और फिर उनकी याद में तू सारी उम्र उदास रहेगी, सारी उम्र उदास रहेगी। और अब
सुनिए, रक्स में रात है बदन की तरह। एला, आप और म्यूट हैं। रक्स में रात है बदन की तरह, बारिशों की हवा में बन की तरह। चांद भी मेरी करवटों का गवाह, मेरे बिस्तर की हर शिकन की तरह। चाक है दामने कबाए बहार, मेरे ख्वाबों के पैरहन की तरह। जिंदगी तुझसे दूर रहकर मैं, जिंदगी तुझसे दूर रहकर मैं काट लूंगी जिला वतन की तरह। मुझको तस्लीम मेरे चांद की मैं, तेरे हमराह हूं गहन की तरह। और आखिरी शेर है, बारहा तेरा इंतजार किया, बारहा तेरा इंतजार किया, अपने ख्वाबों में एक दुल्हन की तरह। आपने एक गजल सुन रखी है, हिंदुस्तान में बहुत मशहूर हुई है कि जाती मकान थोड़ी है। ये थोड़ी है रदीफ, मुझे ऐसा महसूस होता है शायद परवीन शाकिर ने पहली बार इस्तेमाल की थी। मैं आपको वो गजल सुना रहा हूं जिसमें परवीन ने थोड़ी है रदीफ इस्तेमाल की है। मलाल है, मगर इतना मलाल थोड़ी है। मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है। ये आंख रोने की शिद्दत से लाल थोड़ी है। बस अपने वास्ते ही फिक्रमंद हैं सब लोग, बस अपने वास्ते ही फिक्रमंद हैं सब लोग। यहाँ किसी का ख्याल थोड़ी है। परों को काट दिया है उड़ान से पहले, परों को काट दिया है उड़ान से पहले। ये खौफे हिज्र है, शौक़े विसाल थोड़ी है। मजा तो तब है कि हार के भी हंसते रहो, मजा तो तब है कि हार के भी हंसते रहो। हमेशा जीत ही जाना कमाल थोड़ी है। लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले, लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले। गुरूब होने का मतलब जवाल थोड़ी है। मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है। ये आंख रोने की शिद्दत से लाल थोड़ी है। अब माधवी सुनाएंगी, माधवी गनपुल है आपको, गए जन्म की सदा। गए जन्म की सदा। वो एक लड़की, वो एक लड़की कि जिससे शायद मैं एक पल भी नहीं मिली हूं। वो एक लड़की कि जिससे शायद मैं एक पल भी नहीं मिली हूं। मैं उसके चेहरे को जानती हूं, मैं उसके चेहरे को जानती हूं कि उसका चेहरा तुम्हारी नज्मों, तुम्हारी गीतों की चिलमनों से उभर रहा है, कि उसका चेहरा तुम्हारी नज्मों, तुम्हारी गीतों की चिलमनों से उभर रहा है। यकीन जानो, यकीन जानो, मुझे ये चेहरा तुम्हारे अपने वजूद से भी अजीज तर है। यकीन जानो, मुझे ये चेहरा तुम्हारे अपने वजूद से भी अजीज तर है, कि उसकी आंखों में चाहतों के वही समंदर छुपे हैं, कि उसकी आंखों में चाहतों के वही समंदर छुपे हैं, जो मेरी अपनी आंखों में मौजज़न है, जो मेरी अपनी आंखों में मौजज़न है। वो तुमको एक देवता बनाकर मेरी तरह पूछती रही हैं, वो तुमको एक देवता बनाकर मेरी तरह पूछती रही हैं। उस एक लड़की का जिस्म खुद मेरा ही बदन है, उस एक लड़की का जिस्म खुद मेरा ही बदन है। वो एक लड़की, वो एक लड़की जो मेरे अपने गए जन्म की मधुर सदा है। वो एक लड़की जो मेरे अपने गए जन्म की
मधुर सदा है। आपको मैंने परवीन की पहली नज़्म सुनाई थी जिसमें फोन का जिक्र था। अब आपको एक और नज़्म सुना रहा हूं, इसमें भी फोन का जिक्र है और नज़्म का उन्वान है ओथेलो। जी हाँ, शेक्सपियर का वो कैरेक्टर ओथेलो अपने फोन पे अपना नंबर बार बार डायल करती, अपने फोन पे अपना नंबर बार बार डायल करती हूँ। सोच रही हूँ कब तक उसका टेलीफोन इंगेज रहेगा, कब तक उसका टेलीफोन इंगेज रहेगा। दिल कुड़ता है इतनी इतनी देर तक। वो किससे बातें करता है, वो किससे बातें करता है। अक्सर खुशबू है इला। अक्सर खुशबू हूँ बिखरने से ना रोके कोई, अक्सर खुशबू हूँ बिखरने से ना रोके कोई, और बिखर जाऊं तो मुझको न समेटे कोई। कांपती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई में, मेरे चेहरे पे तेरा नाम ना पढ़ ले कोई। जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेजा रेजा, उस तरह से न कभी टूट के बिखरे कोई। मैं तो उस दिन से हरासा हूँ कि जब हुक्म मिले, मैं तो उस दिन से हरासा हूँ कि जब हुक्म मिले, खुश्क फूलों को किताबों में न रखे कोई। अब तो इस राह से वो शख्स गुजरता भी नहीं, अब किस उम्मीद पे दरवाजे से झांके कोई। शेर आखिर है, कोई आहट, कोई आवाज, कोई चाप नहीं, दिल की गलियां बड़ी सुनसान है, आए कोई। आज परवीन शाकिर की सालगिरह है। मैं आपको परवीन शाकिर की एक नज़्म सुना रहा हूं, इसका उन्वान है सालगिरह। सुनिए, ये सारी नज़्में मैंने अपने बच्चों को भी नहीं सुनाई है, इन सबके लिए भी नहीं है। सालगिरह। यही वो दिन था जब आज से 4 साल पहले, यही वो दिन था जब आज से 4 साल पहले इस रविश पर बनफशी बेलों के नर्म साये में हम मिले थे। वो लम्हा जबकि हमारे जिस्मों को अपने होने का हैरत आमेज राहत अफजा निशाते इस्बात मिल सका था। हमारी रूहों ने अपना अपना नया सुनहरी जिस्म लिया था। वो एक लम्हा हमारी रूहों को अपने दस्ते जमाल से छू रहा है अब तक, नजर को शादाब कर रहा है, बदन को महताब कर रहा है। हम उसके मकरूज हो चुके हैं। सो आओ अब उस अजीम लम्हे के नाम कोई दुआ करें, उठाएं हाथ और मोहब्बतों की तमाम तर शिद्दतों से चाहें कि जब भी 26 जून का आफताब निकले तो हम उसे एक साथ देखें। इसमें थोड़ा सा बदल कर दूं मैं कि और मोहब्बत की तमाम तर शिद्दतों से चाहें कि जब भी 24 नवंबर का आफताब निकले तो हम उसे एक साथ देखें, हम उसे एक साथ देखें। अब आपको ले चलते हैं डिपार्टमेंटल स्टोर में, और डिपार्टमेंटल स्टोर में आपको लेके चल रही हैं माधवी गनपुले। डिपार्टमेंटल स्टोर। पर्ल का नेचुरल पिंक और रेवलॉन का हैंड लोशन, पर्ल का नेचुरल पिंक और रेवलॉन का हैंड लोशन, एलिजाबेथ आर्डन का ब्लश ऑन भी। मेडोरा में फिर नील पॉलिश का कोई नया शेड आया है? मेरे इस बनफशी दुपट्टे से मिलती हुई रायमेल में लिपस्टिक मिलेगी? हाँ, वो ट्यूलिप का शैम्पू भी दीजिएगा। याद आया, कुछ रोज पहले जो ट्वीजर लिया था वो बिल्कुल बेकार निकला। दूसरा दीजिएगा।
जरा बिल बना दीजिए। अरे, वो जो कोने में एक सेंट रखा हुआ है, दिखाए तो जरा, इससे टेस्ट करके तो देखूं। खुदाया खुदाया, ये खुशबू तो उसकी पसंदीदा खुशबू रही है। ये खुशबू तो उसकी पसंदीदा खुशबू रही है, सदा उसके मलबूस से फूटती थी। जरा इसकी कीमत बता दें। इस कदर? अच्छा, यूं कीजिए, बाकी चीजें कभी और ले जाऊंगी। आज तो सिर्फ इस सेंट को पैक कर दीजिए। आज तो सिर्फ इस सेंट को पैक कर दीजिए। अब अगली गजल सुनने से पहले मैं आपको एक और गजल सुना दूं। अश्क आंख में फिर अटक रहा है, कंकर सा कोई खटक रहा है, मैं उसके ख्याल से गुरेजा, वो मेरी सदा झटक रहा है। तहरीर उसी की मगर दिल खत पढ़ते हुए अटक रहा है। हैं फोन पे किसके साथ बातें, हैं फोन पे किसके साथ बातें, और जहन कहाँ भटक रहा है। सदियों से सफर में है समुंदर, साहिल पे थकन पटक रहा है। एक चांद सलीबे शाख गुल पर बाली की तरह लटक रहा है। आगे इलाजोशी। हथेलियों की दुआ फूल लेके आई हो, हथेलियों की दुआ फूल लेके आई हो, कभी तो रंग मेरे हाथ का हिनाई हो। कोई तो हो जो मेरे तन को रोशनी भेजे, किसी का प्यार हवा मेरे नाम लाई हो। गुलाबी पांव मेरे चंपई बनाने को किसी ने सहन में मेहंदी की बात उगाई हो। कभी तो हो मेरे कमरे में ऐसा मंजर भी, बाहर देख के खिड़की से मुस्कुराई हो। वो सोते जागते रहने के मौसमों का कुसुम की नींद में हो आई हो। हो गया आपका? ओके। एक और नज़्म परवीन शाकिर की, सफर। उन्वाने सफर। बारिश का एक कतरा आकर मेरी पलक से उलझा और आंखों में डूब गया। अब गोरी करफ सिंगार, माधवी गनकुले। बाल बाल मोती चमकाए, रोम रोम महकार। बाल बाल मोती चमकाए, रोम रोम महकार। मांग सिंदूर की सुंदरता से चमके चंदनवार। मांग सिंदूर की सुंदरता से चमके चंदनवार। जूड़े में जूही की बेनी, बाह में हार सिंगार। जूड़े में जूही की बेनी, बाह में हार सिंगार। कान में जगमग बाली पत्ता, गले में जुगनू हार। संदल ऐसी पेशानी पर बिंदिया लाई बहार। सब्ज कटारा सी आंखों में कजरे की दो धार। संदल ऐसी पेशानी पर बिंदिया लाई बहार। सब्ज कटारा सी आंखों में कजरे की दो धार। गालों की सुर्खी में झलके हृदय का इकरार। होंठ पे कुछ फूलों की लाली, होंठ पे कुछ फूलों की लाली, कुछ साजन की कार। कसा हुआ केसरी शलू का चुनरी धारीदार। हाथों की एक एक चूड़ी में मोहन की झनकार। कसा हुआ केसरी शलू का चुनरी धारीदार। हाथों की एक एक चूड़ी में मोहन की झनकार। सहज चले फिर भी पायल में बोले पी का प्यार। अपना आप दर्पण में देखे और शर्माए नार। अपना आप दर्पण में देखे और शर्माए नार। नार के रूप को अंग लगाए धड़क रहा संसार। नार के रूप को अंग लगाए धड़क रहा संसार। चली है थाम के बादल के हाथ को खुशबू, हवा के साथ सफर का मुकाबला ठहरा।
इला। वो रुत भी आई कि मैं फूल की सहेली हुई। वो रुत भी आई कि मैं फूल की सहेली हुई। महक में चंपा कली, रूप में चमेली हुई। मैं सर्द रात की बरखा से क्यों ना प्यार करूं। ये रुत तो है मेरे बचपन के साथ खेली हुई। जमीन पे पाँव नहीं पड़ रहे तकब्बुर से, निगारे गम कोई दुल्हन नई नवेली हुई। वो चांद बन के मेरे साथ साथ चलता रहा, मैं उसके हिज्र की रातों में कब अकेली हुई। और शेर आखिर है, जो हर्फ सादा की सूरत हमेशा लिखी गई, वो लड़की तेरे लिए किस तरह पहेली हुई। अब परवीन की एक और नज्म, उन्वान है एतराफ। जाने कब तक तेरी तस्वीर निगाहों में रही, जाने कब तक तेरी तस्वीर निगाहों में रही। हो गई रात तेरे अक्स को तकते तकते, मैंने फिर तेरे तसव्वुर के किसी लम्हे में तेरी तस्वीर पे रब मैंने फिर तेरे तसव्वुर के किसी लम्हे में तेरी तस्वीर पे लब रख दिए आहिस्ता से। सिर्फ एक लड़की, माधवी गनपुले। अपने सर्द कमरे में मैं उदास बैठी हूँ। अपने सर्द कमरे में मैं उदास बैठी हूँ। नीम व दरीचों से नम हवाएं आती हैं। नीम व दरीचों से नम हवाएं आती हैं। मेरे जिस्म को छूकर आग सी लगाती हैं। मेरे जिस्म को छूकर आग सी लगाती हैं। तेरा नाम ले लेकर मुझको गुदगुदाती है। तेरा नाम ले लेकर मुझको गुदगुदाती हैं। काश काश मेरे पर होते, काश मेरे पर होते तेरे पास उड़ाती। काश मैं हवा होती, काश मैं हवा होती तुझको छू के लौट आती। काश मैं हवा होती तुझको छू के लौट आती। मैं नहीं मगर कुछ भी, मैं नहीं मगर कुछ भी। संगदिल रिवाजों के आहनी हिसारों में, संगदिल रिवाजों के आहनी हिसारों में उम्र कैद की मुलजिम सिर्फ एक लड़की हूँ। संगदिल रिवाजों के आहनी हिसारों में उम्र कैद की मुलजिम सिर्फ एक लड़की हूँ। दिल में आई रात, छोटी सी एक बात, अब के पुरवाई लाई क्या सौगात। इला। तमाम रात तमाम रात मेरे घर का एक दर खुला रहा। तमाम रात मेरे घर का एक दर खुला रहा। मैं राह देखती रही, वो रास्ता बदल गया। वो शहर है कि जादूगरनियों का कोई देश है, वहां तो जो गया कभी भी लौट कर ना आ सका। मैं वजह तर के दोस्ती को सुन के मुस्कुराई तो वो चौंक उठा, अजब नजर से मुझे देखने लगा। बिछड़ के मुझसे खल को अजीज हो गया है तू, मुझे तो जो कोई मिला तुझी को पूछता रहा। वो दिल नवाज लम्हे भी गई रुतों में आए, जब मैं ख्वाब देखती रही वो मुझको देखता रहा। वो जिसकी एक पल की बेरुखी भी दिल को बार थी, उसे खुद अपने हाथ से लिखा है मुझको भूल जा। दमक रहा है एक चांद सा, दमक रहा है एक चांद सा जबी पे अब तलक। गुरेज पा मोहब्बतों का कोई पल है जग। सॉरी, दमक रहा है एक चांद सा जबी पे अब तलक। गुरेज पा मोहब्बतों का कोई पल ठहर गया। हमें खबर है हवा का मिजाज रखते हो, हमें खबर है हवा का मिजाज रखते हो, मगर ये क्या,
कि जरा देर को रुके भी नहीं। वो आंखें कैसी आंखें हैं माधवी गनकुले? वो आंखें कैसी आंखें हैं जिन्हें अब तुम चाहा करते हो? वो आंखें कैसी आंखें हैं जिन्हें अब तुम चाहा करते हो? तुम कहते थे मेरी आंखें इतनी अच्छी, इतनी सच्ची हैं। तुम कहते थे मेरी आंखें इतनी अच्छी, इतनी सच्ची हैं। इस हुस्न और सच्चाई के सिवा दुनिया में कोई चीज नहीं। इस हुस्न और सच्चाई के सिवा दुनिया में कोई चीज नहीं। क्या उन आंखों को देखे के भी, क्या उन आंखों को देख के भी फैज का मिसरा पढ़ते हो? मैं जरा यहाँ क्या उन वाजे कर दूं कि ये जो कह रही हैं, क्या उन आंखों को देख के भी तुम फैज का मिसरा पढ़ते हो? फैज का मिसरा है, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। वो उसकी तरफ रेफर कर रही हैं। तो क्या उन आंखों को देख के भी फैज का मिसरा पढ़ते हो? तुम कहते थे मेरी आंखों की नीलाहट इतनी गहरी लगती है। तुम कहते थे मेरी आंखों की नीलाहट इतनी गहरी लगती है। मेरी रूह अगर एक बार उतर जाए तो उसकी पोर पोर नीलम हो जाए। मेरी रूह अगर एक बार उतर जाए तो उसकी पोर पोर नीलम हो जाए। मुझे इतना बताओ, आज तुम्हारी रूह का रंग पैरहन क्या है? आज तुम्हारी रूह का रंग पैरहन क्या है? क्या वो आंखें भी समंदर है? क्या वो आंखें भी समंदर है? ये काली भूरी आंखें जिनको देख के तुम कहते थे, ये काली भूरी आंखें जिनको देख के तुम कहते थे, यूं लगता है शाम ने रात के होंठ पे अपने होंठ रखे हैं। यूं लगता है शाम ने रात के होंठ पे अपने होंठ रखे हैं। क्या उन आंखों के रंग में भी यूं दोनों वक्त मिला करते हैं? क्या उन आंखों के रंग में भी यूं दोनों वक्त मिला करते हैं? क्या सूरज डूबने का लम्हा उन आंखों में ठहर गया? क्या सूरज डूबने का लम्हा उन आंखों में ठहर गया? या वहां फकत महताब तरसते रहते हैं? या वहां फकत महताब तरसते रहते हैं? मेरी पलकें जिनको देख के तुम कहते थे इनकी छांव तुम्हारे जिस्म पे अपनी शबनम फैलाए दे। इनकी छांव तुम्हारे जिस्म पे अपनी शबनम फैलाए दे। तो गुजरते ख्वाब के मौसम लौट आए, तो गुजरते ख्वाब के मौसम लौट आए। क्या वो पलकें भी ऐसी हैं? क्या वो पलकें भी ऐसी हैं जिन्हें देख के नींद आ जाती हो? तुम कहते थे मेरी आंखें यूं ही अच्छी हैं। तुम कहते थे मेरी आंखें यूं ही अच्छी हैं। हाँ, काजल की धुंधलाई हुई तहरीर भी हो तो बात बहुत दिलकश होगी। हाँ, काजल की धुंधलाई हुई तहरीर भी हो तो बात बहुत दिलकश होगी। वो आंखें भी सिंगार तो करती होंगी, वो आंखें भी सिंगार तो करती होगी। क्या उनका भी काजल खुद ही मिट जाता है? क्या उनका भी काजल खुद ही मिट जाता है? कभी ये भी हुआ किसी लम्हे तुमसे रूठ के वो आंखें रो दी और तुमने अपने हाथ से उनके आंसू खुश किए, और तुमने अपने हाथ से उनके आंसू खुश किए, फिर झुककर उनको चूम लिया, फिर झुककर उनको चूम लिया। क्या उनको भी? तू बदलता है तो बेसाख्ता मेरी आंखें अपने हाथों की लकीरों से उलझ जाती हैं। हिला टूटी है मेरी नींद मगर तुमको इससे क्या? टूटी है मेरी नींद मगर तुमको इससे क्या? बजते रहे हवाओं से दर तुमको इससे क्या? तुम मौज मौज मिसले सबा घूमते रहो, कट जाए मेरी सोच के पर तुमको इससे क्या? औरों का हाथ थामो, उन्हें रास्ता दिखाओ,
मैं भूल जाऊं अपना ही घर, तुमको इससे क्या? अबरे गुरेज पा को बरसने से क्या गरज, सीपी में बन न पाए गुहर, तुमको इससे क्या? ले जाए मुझको माली गनीमत के साथ अदू, तुमने तो डाल दी है सिफर, तुमको इससे क्या? शेर आखिर है, तुमने तो थक के दश्त में खेमे लगा लिए, तुमने तो थक के दश्त में खेमे लगा लिए, तन्हा कटे किसी का सफर, तुमको इससे क्या? औरों का हाथ थामो, उन्हें रास्ता दिखाओ, मैं भूल जाऊं अपना ही घर, तुमको इससे क्या? माजी गनपुले सुना रही हैं आपको अ वुमन्स प्राइड। नज्म का उन्वान है अ वुमन्स प्राइड। राइट। उसकी हथेली पर मेरे आंसू कितने अच्छे लगते हैं, उसकी हथेली पर मेरे आंसू कितने अच्छे लगते हैं, जैसे सुबह सवेरे कमल की पंखुड़ियां शबनम से जगमग करती हूँ, जैसे सुबह सवेरे कमल की पंखुड़ियां शबनम से जगमग करती हूँ। मोती जैसी शबनम, मोती जैसी शबनम फूल की आंखों में जाकर हीरे की कनी बन जाती है। कतरा कतरा दिल कट्टा है, कतरा कतरा दिल कट्टा है, खुशबू धीरे धीरे तन में फैलती है। कतरा कतरा दिल कट्टा है, खुशबू धीरे धीरे तन में फैलती है। शबनम फूल के रंग में आखिर रंग जाती है, शबनम फूल के रंग में आखिर रंग जाती है। नन्हे नन्हे चिरागों की लौ बढ़ती है तो उसका चेहरा, नन्हे नन्हे चिरागों की लौ बढ़ती है तो उसका चेहरा पहले से बढ़कर रोशन लगने लगता है, तो उसका चेहरा पहले से बढ़कर रोशन लगने लगता है। उसकी आंखों में मेरे आंसू कितने अच्छे लगते हैं, उसकी आंखों में मेरे आंसू कितने अच्छे लगते हैं। अबेला पूरा दुख और आधा चांद। पूरा दुख और आधा चांद, पूरा दुख और आधा चांद, हिज्र के शब और ऐसा चांद, दिन में वहशत बदल गई, दिन में वहशत बहल गई, रात हुई और निकला चांद। किस मक्तल से गुजरा होगा इतना सहमा सहमा चांद, यादों की आबाद गली में घूम रहा है तन्हा चांद। मेरी करवट पर जाग उठे नींद का कितना कच्चा चांद, मेरे मुंह को किस हैरत से देख रहा है भोला चांद। इतने घने बादल के पीछे कितना तन्हा होगा चांद, आंसू रोके नूर नहाए, दिल दरिया तन सहरा चांद। इतने रोशन चेहरे पर भी सूरज का साया है चांद, जब पानी में चेहरा देखा तूने किसको सोचा चांद। बरगद की एक शाख हटाकर जाने किसको झांका चांद, बादल के रेशम झूले में भोर समय तक सोया चांद। रात के शाने पर सर रखे देख रहा है सपना चांद, सूखे पत्तों के झुरमुट पर शबनम थी या नन्हा चांद। हाथ हिलाकर रुखसत होगा उसकी सूरत हिज्र का चांद, सहरा सहरा भटक रहा है अपने इश्क में सच्चा चांद। और शेर आखिर है, रात शायद 1 बजे है, सोता होगा मेरा चांद। माधवी कंगन बेले का। उसने मेरे हाथ में बांधा उजला कंगन बेले का, उसने मेरे हाथ में बांधा उजला कंगन बेले का। पहले प्यार से थामी कलाई,
पहले प्यार से थामी कलाई, बाद उसके हौले हौले पहनाया गहना फूलों का, बाद उसके हौले हौले पहनाया गहना फूलों का। फिर झुककर हाथ को चूम लिया, फिर झुककर हाथ को चूम लिया। फूल तो आखिर फूल ही थे, फूल तो आखिर फूल ही थे, मुरझा ही गए। लेकिन लेकिन मेरी रातें उनकी खुशबू से अब तक रोशन है, लेकिन मेरी रातें उनकी खुशबू से अब तक रोशन है। बाहों पर वो लम्स अभी तक ताजा है, बाहों पर वो लम्स अभी तक ताजा है। शाख सनोबर पर एक चांद दमकता है, शाख सनोबर पर एक चांद दमकता है। फूल का गहना प्रेम का कंगन प्यार का बंधन, फूल का गहना प्रेम का कंगन प्यार का बंधन अब तक मेरी याद के हाथ से लिपटा हुआ है। फूल का गहना प्रेम का कंगन प्यार का बंधन अब तक मेरी याद के हाथ से लिपटा हुआ है। एक और नज्म हुआ ने चांद। एक से मुसाफिर हैं, एक सा मुकद्दर है, एक से मुसाफिर हैं, एक सा मुकद्दर है। मैं जमीन पर तन्हा और वो आसमानों में हिला। गए मौसम में खिले थे जो, गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, दिल पे उतरेंगे वही था अजाबों की तरह। राख के ढेर पे अब रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। सादे दीद के आरिज हैं गुलाबी अब तक, अव्वली लम्हों के गुलनार हिजाबों की तरह। वो समुंदर है तो फिर रूह को शादाब करे, तिश्नगी क्यों मुझे देता है शराबों की तरह। गैर मुमकिन है तेरे घर के गुलाबों का शुमार, मेरे रिश्ते हुए जख्मों के हिसाबों की तरह। याद तो होंगी वो बातें तुझे अब भी, शेल्फ में रखी हुई बंद किताबों की तरह। कौन जाने कि नए साल में तू किसको पढ़े, तेरा मयार बदलता है निसाबों की तरह। शोख हो जाती है अब भी तेरी आंखों की चमक, गाहे गाहे तेरे दिलचस्प जवाबों की तरह। और आखिरी शेर है, हिज्र की शब मेरी तन्हाई पे दस्तक देगी, हिज्र की शब मेरी तन्हाई पे दस्तक देगी, तेरी खुशबू मेरे खोए हुए ख्वाबों की तरह। अब अगली नज्म जो आप सुनने वाले हैं, ये नज्म जब मैंने पहली बार पढ़ी थी, मैं बहुत बुरी तरह डिस्टर्ब हो गया था, दहल गया था। और ये निकनेम आज भी जब सुनता हूं तो अपने आप से उलझता हूं, चिढ़ता हूं कि क्यों हम। खैर नज्म सुनिए। नज्म का उन्वान है निकनेम और सुना रही है माधवी गनपुले। तुम मुझको गुड़िया कहते हो, ठीक ही कहते हो। तुम मुझको गुड़िया कहते हो, ठीक ही कहते हो। खेलने वाले सब हाथों को मैं गुड़िया ही लगती हूँ, खेलने वाले सब हाथों को मैं गुड़िया ही लगती हूँ। जो पहना दो मुझ पे सजेगा, मेरा कोई रंग नहीं। जो पहना दो मुझ पे सजेगा, मेरा कोई रंग नहीं। जिस बच्चे के हाथ थमा दो, मेरी किसी से जंग नहीं। जिस बच्चे के हाथ थमा दो, मेरी किसी से जंग नहीं। सोती जागती आंखें मेरी, जब चाहे बीनाई ले लो। सोती जागती आंखें मेरी, जब चाहे बीनाई ले लो। कूक भरो और बातें सुन लो, या मेरी गोयाई ले लो। कूक भरो और बातें सुन लो, या मेरी गोयाई ले लो। मांग भरो सिंदूर लगाओ, प्यार करो आंखों में बसाओ। मांग भरो सिंदूर लगाओ, प्यार करो आंखों में बसाओ। और फिर जब दिल भर जाए तो दिल से उठाकर ताक पे रख दो।
और फिर जब दिल भर जाए तो दिल से उठा के ताक पे रख दो। तुम मुझको गुड़िया कहते हो, ठीक ही कहते हो। ओह, अब मैं उनकी एक सबसे मशहूर गजल सुना दूं, वरना लोग शिकायत करेंगे कि कूबकू फैल गई बात शनासाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हरजाई की। तेरा पहलू तेरे दिल की तरह आबाद रहे, तुझ पे गुजरे ना कयामत शब तन्हाई की। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पर जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। अब भी बरसात की रातों में बदन टूटता है, जाग उठती हैं अजब ख्वाहिशें अंगड़ाई की। और अब इला मेरा घर। तेरा घर और मेरा जंगल भीगता है साथ। तेरा घर और मेरा जंगल भीगता है साथ साथ। ऐसी बरसातें कि बादल भीगता है साथ साथ। बचपने का साथ है फिर एक से दोनों के दुख। रात का और मेरा आंचल भीगता है साथ साथ। वो अजब दुनिया के सब खंजर बकख फिरते हैं और कांच के प्यालों में संदल भीगता है साथ साथ। बारिशें संगे मलामत में भी वो हमराह है। मैं भी भीगूं खुद भी पागल भीगता है साथ साथ। लड़कियों के दुख अजब होते हैं, सुख उससे अजीब। लड़कियों के दुख अजब होते हैं से अजीब। हंस रही हैं और काजल भीगता है साथ साथ। और शेर आखिर है, बारिशें जाड़े की ओर तन्हा बहुत मेरा किसान। बारिशें जाड़े की ओर तन्हा बहुत मेरा किसान। जिस्म और इकलौता कंबल भीगता है साथ साथ। और अब एक नज्म परवीन शाकिर की, उन्वान है शाम तोरी गैया चराऊं। माधवी, आवाज का लेवल थोड़ा ऊंचा करिए। ओके, ठीक है, ठीक है। शाम तोरी गैया चराऊं। आंख जब आईने से हटाई, आंख जब आईने से हटाई, शाम सुंदर से राधा मिल आई। आए सपनों में गोकुल के राजा, देने सखियों को बधाई। प्रेम जल खूब गागर में भर लूं, प्रेम जल खूब गागर में भर लूं, आज बादल ने माया लुटाई। किसको पनघट पे जाने की जिद थी, किसको पनघट पे जाने की जिद थी, किससे गागर ने विनती कराई। ओक से पानी बहने लगा तो प्यास गिरधर की कैसे बुझाई। ओक से पानी बहने लगा तो प्यास गिरधर की कैसे बुझाई। अब तो जल का ही आंचल बना लूं, अब तो जल का ही आंचल बना लूं, पेड़ पे क्यों चुनरिया सुखाई। उसी बालक से निंदिया मिलेगी, जिसने माथे की बिंदिया चुराई। उसी बालक से निंदिया मिलेगी, जिसने माथे की बिंदिया चुराई। रंग डाली मेरी आत्मा तक, रंग डाली मेरी आत्मा तक, क्या मनोहर के मन में समाई। मैंने सखियों को कब कुछ बताया, बैरी पायल ने ही जा लगाई। मैंने सखियों को कब कुछ बताया, बैरी पायल ने ही जा लगाई। गोपियों से भी खेले कन्हैया और हमसे भी मीठी लड़ाई। गोपियों से भी खेले कन्हैया और हमसे भी मीठी लड़ाई। कोई खुशबू तो अच्छी लगेगी, फूल भर भर के आंचल मिलाई। कोई खुशबू तो अच्छी लगेगी, फूल भर भर के आंचल मिलाई। शाम मैं तोरी गैया चराऊं, शाम मैं तोरी गैया चराऊं, मोल ले ले तू मेरी कमाई।
कृष्ण गोपाल रास्ता ही भूले, कृष्ण गोपाल रास्ता ही भूले, राधा प्यारी तो सुध भूल आई। सारे सुर एक मुरली की धुन में, सारे सुर एक मुरली की धुन में, ऐसी रचना भला किसने गाई? कैसा बंधन बंधा शाम मोरे, कैसा बंधन बंधा शाम मोरे, बात तेरी समझ में ना आई। हाथ फूलों से पहले बने थे या कि गजरे से फूटी कलाई? हाथ फूलों से पहले बने थे या कि गजरे से फूटी कलाई? अब आज शाम की आखिरी नज्म, रेखा जी, ये नज्म उसने नजरे हजरत अमीर खुसरो की है। हम ये आपको समर्पित कर रहे हैं। परवीन शाकिर की नज्म नजरे हजरत अमीर खुसरो, माधवी गनफुले। परदेसी कब आओगे? सूरज डूबा शाम हो गई, तन में चमेली फूली। सूरज डूबा शाम हो गई, तन में चमेली फूली। मन में आग लगाने वाले, मैं कब तुझको भूली। मन में आग लगाने वाले, मैं कब तुझको भूली। कब तक आंख चुराओगे? परदेसी कब आओगे? कब तक आंख चुराओगे? परदेसी कब आओगे? सांझ की छांव में तेरी छाया, सांझ की छांव में तेरी छाया, ढूंढती जाए दासी। भरे माघ में खोजे तुझको, तन दर्शन की प्यासी। भरे माघ में खोजे तुझको, तन दर्शन की प्यासी। जीवन भर तरसाओगे? परदेसी कब आओगे? भैरव थाट में अंग बनाया, भैरव थाट में अंग बनाया, वादी सुर गंधार। संवादी को निखार रंग दे, शुद्ध मध्यम सिंगार। संवादी को निखार रंग दे, शुद्ध मध्यम सिंगार। तुम कब तिलक लगाओगे? परदेसी कब आओगे? हाथ का फूल गले की माला, मांग का सुर्ख सिंदूर। हाथ का फूल गले की माला, मांग का सुर्ख सिंदूर। सबके रंग है फीके पुराने, साजन जब तक दूर। सबके रंग है फीके पुराने, साजन जब तक दूर। रूप न मेरा सजाओगे? परदेसी कब आओगे? हर आहट पर खिड़की खोली, हर आहट पर खिड़की खोली, हर दस्तक पर आंख। चांद न मेरे आंगन उतरा, चांद न मेरे आंगन उतरा, सपने हो गए राख। सारी उम्र जलाओगे? परदेसी कब आओगे? इसमें जो संगीत के बारे में चीज थी ना रेखा जी, वो हम आपको समर्पित कर रहे थे। जी बहुत शुक्रिया। मेरा बहुत फेवरेट राग है भैरव। इनफैक्ट सुबह का रियाज भैरव से ही मैं करती हूँ, हमेशा इस राग में ही करती हूँ। तो इसीलिए तो बड़ा खूबसूरत उसको इस्तेमाल किया टेलीपैथी उन्होंने। हुई होगी। मैंने कहा इतना हिस्सा तो रेखा जी को समर्पित करेंगे हम लोग। बहुत शुक्रिया। अब इस शाम की आखिरी पेशकश जो आपके हाथ से, अब आपको सुनने के लिए सब बेकरार बैठे हैं बहुत देर से। इसी के साथ आज की शाम खत्म होगी। रेखा जी के गीत के बाद, रेखा जी की गायकी के बाद कुछ बोलने की जरूरत नहीं होगी, और मैं बोल के वो जो शहर समा बंधा होगा तो तोड़ूंगा भी नहीं। तो जैसे ही रेखा जी की गजल पूरी होगी, इस शाम का इख्तिताम हो जाएगा। शुक्रिया। अब फिर से मैं माजरत चाहती हूँ कि जो कुछ खामियां रह जाएंगी उनको नजरअंदाज करें आज के लिए। जिंदगी से नजर मिलाओ कभी, हार के बाद मुस्कुराओ कभी। ये वाली गजल मैं पेश करने जा रही हूँ।
ग मा प नि ध प प नि सा ग रे सा रे नि सा नि ध प दे रे ना। जिंदगी से नजर मिलाओ कभी, जिंदगी से नजर मिलाओ कभी, हार के बाद मुस्कुराओ कभी, जिंदगी से नजर मिलाओ कभी, हार के बाद मुस्कुराओ कभी, जिंदगी से नजर मिलाओ कभी। तर्क उल्फत के बाद उम्मीद वफा, तर्क उल्फत के बाद उम्मीद वफा, रेत पर चल सकी है नाव कभी, रेत पे चल सकी है नाव कभी, अंधे ज़हनों से सोचने वालों, अंधे ज़हनों से सोचने वालों, हर्फ में रोशनी मिलाओ कभी, हर्फ में रोशनी मिलाओ कभी। आखिरी शेर पेश कर रही हूँ। बारिशें क्या ज़मीं के दुख बांटे, बारिशें क्या ज़मीं के दुख बांटे, आंसुओं से बुझा अलाव कभी, आंसुओं से बुझा अलाव कभी, जिंदगी से नजर मिलाओ कभी, हार के बाद मुस्कुराओ कभी, जिंदगी से नजर मिलाओ कभी। बहुत शुक्रिया। मैं नहीं तोड़ना चाहता था इस शहर को, बट बहुत खूब